we are going towards our rafting point, which is 18 kilometers far from our hotel. Me, Rohit, enjoying cool weather. तो आपकी फर्स्ट टाइम है पर सही है। आपसे बताया गया था कि आज भी बारिश है तो मौसम साथ दे रहा है और हम निकल को देख सकते हैं गाइस, प्रिटी क्लाउडी। 500 रुपये में हमें ये पैकेज मिल गया। हमारी 16 किलोमीटर का टोटल एक रात है, इसको हम राफ्ट करके ऊपर से नीचे आएंगे। Started drizzling. Suddenly from nowhere. जब हम बैंगलोर में मिले थे भाई ऐसी ड्रिजलिंग थी, याद है? रोहित सलाह देते हुए आराम से चलाने भाई, वो ज्यादा तेज चलाने में भाई सही थोड़ी है। चलो यही रास्ता है भाई। आराम से, ठीक है, आराम से आना, ये थोड़ा स्लिपरी है। रोहित, टर्न बैक एंड से हाय।
मिस्टर रोहित हमारी बोट चलाते हुए। अभी मैगी पॉइंट्स हमने ब्रेक लिया 15 मिनट्स का। हमारी टीम हाउस ऑफ जोश गाइस। हर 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 लव फ्रॉम इंडिया गाइस। Stop guys, stop. Forward guys. शंकर भगवान की जय। Stop. Hi. Hip hip hooray. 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 some serious discussion guys. नहीं मैंने बता रहा हूँ ना भाई नीलकंठ महादेव के सुबह 4 बजे। क्या हुआ? भैया 4 चाय बड़ी भी बना